अगर भाई तुम भी बीजीएमआई की शॉर्ट वीडियो बनाते हो और उसके लिए तुम्हें वायरल साउंड इफेक्ट चाहिए तो तुम आए एकदम सही वीडियो पे मेरी जान, क्योंकि इस वेबसाइट पे तुम्हें सिंगल क्लिक पे वायरल साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाए। तुम भी इंस्टाग्राम पे कमेंट करते हो कि तुम्हें ये मिल जाएगा, ये करो वो मिल जाएगा, पर भाई ये गूगल पे तुम्हें बहुत आसानी से मिल जाएगा। कैसे, तो बताता हूँ। वेबसाइट का नाम ये, और हाँ यार, अगर तुम इसे गूगल पे सर्च करोगे तो ये कुछ इस टाइप काम करेगी। और हाँ यार, तुम डेमो तो समझ गए होगे। अगर तुम्हें वीडियो से देखना पसंद है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना है।